الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره इको बंद करना सादा आवाज खोलनी ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا क्यों भाई आका वो खोल के गल करो मेरे ना
आका ये गल कही आए फरमाया वा मस्जिद ही हाजा ते मेरी यह मस्जिद हजरते ग्रामी आइए ये सब बातें तुहाडे सामने ने। मैं ये बात कहांगा और रब्बे काबा की कसम कोई भी ना किसे दियां दुआवां सुन सकता ना हाजतां पूरियां कर सकता। बोलो दुआवां सुनने वाला कौन है और हाजतां पूरियां करने वाला कौन है? और सारे किदे दरदे मांगत ते मांगतां कोलो मंगना बोलगा जी के ओने किया मैं लिया मंग तंग अगे बोलो बोल दे नहीं हाँ जी। ओ मैं अर्ज करना चाहना आई को थोड़ा घटाओ सादा फिर हाँ जी आदरा बात पे गौर करना क्योंकि माशाल्लाह तुसी मुशाहदा कर रहे हो सड़कां ते गौर रहिंदे हो सरकारी वाले हो आ सुन कायनात दे रब ने ऐलान करके आखे है जरा इस ऐलान ते गौर करिया जे इस ऐलान चे सारे नबी दाखल ने इस ऐलान चे सारे अंबिया दाखल ने इस ऐलान चे सैयदना ईसा दाखल ने इस ऐलान चे सजदा मरियम दाखल ने इस ऐलान चे निजामुद्दीन औलिया दाखल ने बहावल हक दाखल ने मोइनुद्दीन चिश्ती दाखल है और कट के बोलो अली हजवेरी दाखल है। सारे किदे मोहताज लगदा जी मैं डरे हो नारे तकबीर मुश्किल कुशा हाजत रुवा मुश्किल कुशा शाने मुस्तफा शाने कुरान हजरत मौलाना अब्दुल अब्दुल भाई शेखुपुरी फरमाया या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह والله هو الغني الحميد حاجی تو رہن دے یہ لانا پینا جہاز کا کپتان بننا پینا بند نہیں فرمایا یا ایو الناس تو فرق تے کوئی نہیں پیا کتھے چلدا پیا اچھا چل اب یہ تو بڑی لوڑ ہے اے دے اپنے بیٹھے ہاں جی میں عرض کرنا جانا یہ یا ایو الناس انتم الفقراء الى اللہ اللہ پاک نے فرمایا ایو الناس اے دنیا جان دیو لوگو میں عرض کرنا چاہنا یہ الناس وچ نبی وی داخل نے بولو الناس وچ نبی وی الناس وچ صحابی وی داخل نے الناس دے وچ حضرت علی وی داخل نے الناس دے وچ اور میں عرض کراں گا بزرگاں نے دین وی داخل نے اور سارے جناب علی رب دے ولی داخل نے فرمایا یا ایو الناس فرمایا دنیا دے لوگو انتم الفقراء الى اللہ اور تسی سارے ایک رب دے محتاج ہے واللہ هو الغنی الحمید اللہ پاک بے پرواز ہے تو سارے پرواہ نے
ਉਹਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੋੜਾਂ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਆਈਓ ਅੰਨਾਸ, ਮੈਂ ਅਰਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਆਈਏ, ਔਰ ਦਾਤਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਗੰਜ ਬਖਸ਼ ਕੌਣ ਹੈ, ਰੰਜ ਬਖਸ਼ ਕੌਣ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਮੁੱਢੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੁੱਲਾ ਅਕੂਲੁ ਲਕੁਮ ਇੰਦੀ ਖਜ਼ਾਇਨੁਲਲਾਹ ਵਲਾ ਅਲਮੁਲ ਗੈਬ ਵਲਾ ਅਕੂਲੁ ਲਕੁਮ ਇੰਨੀ ਮਲਕ ਇਨ ਅਤਬਿਉ ਇਲਾ ਮਾ ਯੂਆ ਇਲਈਆ ਕੁਲ ਹਲ ਯਸਤਵਿਲਾਮਾ ਵਲ ਬਸੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵਾਂ ਕਿਤੇ ਭੁਲੇਖੇ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਣ। ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਭੁਲੇਖੇ ਕਰਦੇ ਗੱਲ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ, ਆਪਣੇ ਤੋਂ। ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾਕ। ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮਖਲੂਕ ਚੋਂ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਤੇ ਤਕਾਬਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਆਈਏ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਹਬੀਬੇ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੁਦਾਈ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ ਸਭੇ ਨੇਮਤਾਂ ਬਿਸ਼ਾਰਾ ਕਿਤੇ ਪੱਖੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵੱਜਦਾ ਹੀ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਪੱਗ ਬੰਨ ਸਾਡਾ ਟੋਪੀ ਪਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦੇ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਜਰਾ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਕੁੱਲਾ ਕੁਲੁ ਲਕੁਮ ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਹਾਜੀ ਯਕੂਬ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹੀਦ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਚ ਕੁੱਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਕੁੱਲ ਦੋ ਨੁਕਤਿਆਂ ਵਾਲਾ, ਕੁੱਲ ਦੋ, ਇਹਦਾ ਮਾਣਾ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿ ਦੇ, ਇਹਦਾ ਮਾਣਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਖਾਈਏ, ਉਹ ਕੁੱਲ ਹੋਰ ਜੇ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਕੁੱਲ ਕਾਫ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਨੁਕਤਿਆਂ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬਾ ਕਹਿ ਦੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਚ ਕੁੱਲ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਭੁਲੇਖੇ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਭੁਲੇਖੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਬਾਈ, ਹਬੀਬੇ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੁਦਾਈ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ ਸਭੇ ਨੇਮਤਾਂ ਬਾ ਸਫਾਈ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਜਗ ਤੋਂ ਔਰ ਜਗ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਉਹਦੀ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਔਰ ਜਗ ਦੀ ਪੱਗ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਮੈਂ ਤਨ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਮੈਂ ਮਨ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਚੰਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਚੰਨ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਆਕਾ ਨੇ ਨਾ, ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ, ਸਾਰੀਆਂ ਮਜੌੜਾਂ ਤੋਂ, ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਪੀਰਾਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਸਿਹਾਬੀਆਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਆਈਏ, ਉਹ ਲੰਬੇ ਚੰਬੇ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਮੁੱਢੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। ਆਈਏ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਲਸੂੜੀ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤੂੜੀ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਮੁੱਢੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕਹਿ ਦੇ ਕੁੱਲ ਲਾਕੂ, ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕਹਿ ਦੇ ਲਾਕੂ ਇੰਦੀ ਖਜ਼ਾਇਨੁਲਲਾਹ। ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕਹਿ ਦੇ, ਐ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਬੋਲੋ, ਗੰਜ ਬਖਸ਼ ਨਬੀ ਪਾਕ। ਫਿਰ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਧਿਆਨ ਕੁਰਾਨ ਜੇ ਮੈਂ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦਾ,
मौलवी जी मैं कुरान पेश करना माणिया देख ओ नौजवानो ओ किधर चले गए हो आ जाओ अल्लाह पाक दा कुरान जे मैं गल्ला कोरो नहीं कर रहा आज मैं सोचिया कुछ और सी पर मैनू तुहाडा रोड याद आ गया है ते मैं जरा गल्ला कर जावा फरमाया कुल्लाहु अकुलु लकुम इंदी खजाइनुल्लाह माया सोनिया कह दे मेरे कोल खजाने कोई नहीं इस वास्ते बोलो गंज बख्श कौन है उची बोलो गंज बख्श कौन है चुक के बोलो गंज बख्श कौन है रब रब राजी हो जाए और दाता कौन है और मुश्किल कुशा कौन है मैं अर्ज करना चाहना वा अल्लाह दे वलियां दी शान है और जेड़ा वलियां दा गुस्ताख है रब दी कसम है पक्का बेईमान है लेकिन सुन ले ध्यान नाल मामला अल्लाह पाक दी वादा नियत दा है ये रब दे प्यारे जरूर ने पर अल्लाह पाक दे शरीक कोई नहीं अल्लाह पाक दा शरीक कोई नहीं आ सुन ले ध्यान नाल फरमाया सोनिया कह दे मेरे को अल्लाह पाक दे खजाने कोई नहीं वला आलमुल गईब उन्हें क्या इन्हें को कुरान पढ़ लिया करो नाजरा तर्जमा ना पढ़िया करो जिथो मर्जी पढ़ लो क्यों भाई हूं तो शैफल गूगल मौजूद है गूगल तो पढ़ लो पढ़ लो मुड़े पढ़ लो अल्लाह पाक दा कुरान की कह रही है सोने या कह दे ना मेरे कोल खजाने ने ना मैं इल्मे गैब जानना वा मालूम होंदा है दाता बनने वास्ते गंज बख्श बनने वास्ते खजाने भी होने चाहिए ने ते इल्मे गैब भी होना चाहिए हाय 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 तो मैं करना बिल्कुल है मेरा ना हाथा पचर रही है हाँ जी वह बोलो वह गैब भी रब कोल दे खजाने भी मैं अर्ज करना चाहना आई है आ गल्ला काबले गौर ने गैब दे इलम भी ओदे कोल ने ये जानदे किते लोड़े मैं किते रामतां दे मीं पाणे ने वो जानदा है वो तेरियां सुनदा भी है इसे वासे उन्हें की आखिया है वह मन अजलो मिम्मयदू मिन दूनिल्ला मल्ला यस्ता जी बोलू इला यू मिलक यामा इला यू मिलक यामा वहुम अंतुआ एम गाफिल पाक ने फरमाया कौन गुमराह है रब कहिंदा सब तो वड्डा गुमराह होवे जेड़ा मेरे तो बगैर किसी नु आवाज़ा मारदा है जो सूरा अल्लाह पाक दा कुरान जे गालबन सूरा फातर है जी आइए गौर कीजिए मुंडे भी मोबाइल पढ़ते मैं भी जरा थोड़ा पढ़ लवा हां जी मेरे भाई जान मैं अर्ज करना चाहना वा वा मन अजलो मिन दू निल्ला मल्ला यस्ता जी बोलाऊ मिन मल्ला यस्ता जी बोलाऊ मल्ला यस्ता जी बोलाऊ इलायू मिल किया मा वहुम दुआईम सूरह अहकाफ जे ते सूरह अहकाफ दी पंजवी आयत है ਕਿੰਨੀ ਯਾਦ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਜਗਾਣ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਸੂਰਾ ਅਹਕਾਫ ਹੈ ਤੇ ਸੂਰਾ ਅਹਕਾਫ ਦੀ ਪੰਜਵੀਂ ਯਾਦ ਹੈ ਔਰ ਸੁਣ ਲੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਔਰ ਰੁੱਲਦੜ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੇਵਕੂਫ ਕੌਣ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਂਦਾ ਹੈ ਆ ਸੁਣ ਲੈ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵਾ ਮਨ ਅਜ਼ਲੋ ਮਿਮਯਦੂ ਮਿਨ ਦੂਨਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮਿਨ ਦੂਨਿਲਾ अल्लाह के अलावा किसी और दा विच ना है कोई फरमाया जेड़ा मेरे तो बगैर किसी नू पुकारदा है और सब तो वड्डा गुमराह है सब तो वड्डा
इसे वास्ते रब नू मुशरक नाल वैर है। गल याद रखिया जे थोड़ी जमीन ते जेड़ा कब्जा करे तानू जहर लगता है, थोड़ी वट ते जेड़ा कब्जा करे तानू जहर लगता है, थोड़े डेरे ते जेड़ा कब्जा करे और तानू जहर लगता है। ते जे रब दे इख्तियारात ते किसे दा कब्जा करोगे ते मेरे मालिक नू एक गल बड़ी बुरी लगती है। इसे वास्ते उन्हें आखिया ये नबी नू अपने बेड़े चे हर किस्म दा जोड़ा सवार कर ले। ए नबी नू सूर भी बह जाए, खनजीर भी बह जाए और कुत्ता भी बह जाए, पर तेरे बेड़े चे मुशरक नहीं बह सकता। फरमाया नहीं मेनू नहीं उबारे चे, मेनू नहीं उबारे चे। पुत्र डुबदा पिया सी वहाला बैनहुम अल-मौज, इधरों छल बड़ी वड्डी आई है पहाड़ जिनी छल, बंदा भी बड़ा वड्डा आ गया अज पहले पहले कि बह भी जा। हां इधरों बड़ी वड्डी चल आई है ते एक पासे नबी नू दा बेड़ा है ते दूजे पासे बेटा है, दरम्यान च छल है। फकाना मिनाज मुगरा की जिदा डुबिया पुत्र गोते खाते, मेरा बुजुर्ग पता की आंदा सी हाय और नबी नू ने तरला मारिया, या अल्लाह मैं जहाज दा कप्तान ते कप्तान दा पुत्र डुब जाए ते गल बड़ी मेने वाली है, गल बड़ी मेने वाली। या अल्लाह वेखला मेरा पुत्र ही। अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे नबी नू है ते तेरा हकीकी है, पर फरमाया इन्नाऊ फरमाया मेरे नबी नू लैसा मिन अहले का, ए तेरे वाला नहीं, जेड़ा मुशरक है तेरा नहीं। ऐ खालिक कुल, ऐ मालिक कुल, ऐ हाकिम कुल, ऐ राज़िक कुल, सुबहान है तू, रहमान है तू, तेरी सिफतें कोई भी पा ना सका, हर शय पे है तसर्रुफ तेरा, जब हुक्म दिया तब मी बरसा। ए मालिक अबर तेरे सिवा एक बूंद भी कोई गिरा न सका, कादिर वो नहीं जिससे बन सकती नहीं एक मक्खी भी, और मक्खी बनाना तो दूर रहा, एक बाल भी बदला जा न सका। तो जिसको डबोने पे आए किसकी ताकत पार करे, मजबूर रहा महबूब तेरा, बेटे को कश्ती में बैठा न सका। यूनस ने पुकारा ए अल्लाह बैठ गया था कश्ती में, हुक्म तेरा तो टल न सका, खुद को वो पार लगा न सका। क्यों भाई मैं अर्ज करना चाहना ये गल्ला रह न जान, हाल चल मच दी है इंज दियां गल्लां कीतियां, फिर साड़ी मजबूरी है असां ऐ करनियां ने। अल्लाह फखर तो बचाए, जड़ी रात कबर च बार नहीं ते जड़ी बार है बोलो कबर च, जदों तौहीद नहीं बयान करनी फिर बात करना छड़ देंगे। हजरात आइए मैं अर्ज करना चाहना वा वह मन अजलो मिमद मिन तू मल्ला जी बोलाऊ इलायऊ मिल गया मां। अल्लाह पाक ने फरमाया और जिन्ना नू मेरे सिवा पुकार दे सुने के गल मल्ला यस्ता जी बोलाऊ, मेरे ना वादा करोगे एक कि सूरह आकाफ पढ़नी याद पढ़नी है जाके घर इंशाल्लाह।
इन्ना को बाद मेरा वादा कर लो गे, इन्ना को मेरा वादा कर लो। मैं उन्होंने को भी वादा लेना जेडे बार सुन दे पे अल्लाह का वास्ता जे हाए ओए ऐद पढ़ लो। अल्लाह पाक दा कुरान की आंदा है, अल्लाह पाक ने फरमाया वा मन अज़ल्लो मिम्मयदुआ मिन दूनिल्ला मल्ला यस्तजी बोलाउ इला यौमिल क़यामा। रब कहिंदा जिन्हां नूं मेरे तो बगैर आवाज़ां मारना है वो क़यामत तक तेरी सुनन जोगे अल्लाह पाक शेख साहब तेन सलामत रखे, तू उलमा दा बड़ा कदर रहा, अल्लाह पाक तेन शेखा भाग लाए बड़े है जी। वाहो मान दुआम अल्लाह पाक ने फरमाया ना ते क़यामत तक कबूल करन जोगे ने ते ना ही उन्हां नूं पता है ये टकरा मारदा पिया है। उन्हां नूं पता भी नहीं टकरा मारी फिरना, तू मंगदा फिरना इन्हां कोलों, उन्हां नूं पता भी कोई नहीं तेरा। बोलो उन्हां नूं तेरा पता भी कोई नहीं के मंगदा पिया है। उड पिंजरे और छड पिंजरे उड शबाद गए कत भी थां दूर दराज गए अगे है नहीं नहीं पूरा मिसा कराना और छड पिंजरे हां अगे कत भी थां दूर दराज गए अगे ले कोई दो दिन जगते जी गए ने फिर मौत प्याला पी गए ने सब यार मुसाफिर थी गए ने कौला इलाह ओ पिजरिया चो निकल गए उन्हां दियां रूहां परवाज कर गई वो टुर गए। तू एवें पिया खप मारना मथे रगड़ना पिया ओ आंदा मैनू आवाज मार की आंदा मैनू आवाज तुसी आखोगे किवें किवें गल्लां करदा किवें खड़का के करदा उन्हें खड़का के कीतियां मैं की करा है उन्हें खड़का के कीतियां ने उन्हें आखिया है वकाल रब को मदूनी मैनू सुभान अल्लाह दी आवाज कोई नहीं आई हाय हाय आ मेरी गल याद रखे आज खुदा दी कसमे जिथे बस चलदा जे तुही दिशा रोशन कर ले और कोई परवाह ना करे आज। हां जी जो काम ओदा करना परवाह कदी करना है। अल्लाह पाक ने फरमाया की है ए महबूब जी फरमाया वा काला रब्बकुम वकाला रब्बकुम उदूनी अस्तजिब लकुम बैटरी चार्ज होने लगी चलाई है वकाला रब्बकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरी। अल्लाह पाक ने फरमाया वकाला रब्बकुम मैं तुहाडा दाता कह रहा वा मैं तुहाडा दाता या अल्लाह की कह रहा फरमाया उदूनी मैनू पुकारिया करो अस्तजिब लकुम मैनू खत पाया जाया नहीं जाता सदके जावा उधर की आंदा है रब
फरमाया मल्ला यस्तजीब लहू, फरमाया ओते तेरे खत पे गए, इथे तेरा खत जाया नहीं जांदा। फरमाया अल्लाह पाक ने अस्ताजिब लकुम, ओ सचियां बातां करन वाला रब्बे, ओ आंदा अस्ताजिब लकुम मैं कबूल करना वा। फरमाया अल्लाह पाक ने ओ दूनी, ओ मेरे कोलो मंगिया करो। किदे कोलो मंगना? आंदा मौलवी जी जरा कल कहना मैं अज कह लवा, नाले आना चंदा दियो मस्जिद जेरे तमीर, ते नाले आना रब कोलो मंगिया करो। तू नमाजियां कोलो मंगना है क्यों भाई? आवाज आनी है ना? हाँ आनी है भाई जान, गल सुन लो ध्यान नाल। अल्लाह पाक दा कुरान की आंदा है, वतावानु अलल बिर व तकवा वला तावानु इलल। हाजी तेन मुंह खोड़ा, तू नारा मार रहा। नारद करना जाना आइए, अल्लाह पाक नू खत पाए जाया नहीं जांदे। मैं जरा थोड़ी जी वजात कर दिया, आइए सुनिए ध्यान नाल। फरमाया वतावनू अलल बिर व तकवा, फरमाया नेकी जे कम्मा च एक दूजे दी इमदाद करिया करो। ध्यान मेरा लै है के घर की मुर्गी दाल बराबर है। रबानी साहब आ गए ने माशाल्लाह, अल्लाह पाक उम्र दराज फरमाए। हां जी, रईसुल खुदाबा रईसुल वाइजीन कारी मोहम्मद हनीफ रबानी साहब, तेन तेन जुमा नहीं हो मिले, वह तेन जुमा नहीं हो मिले। मेरे को आज ये बड़ा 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 गवेड़ ला रहे हैं। हाँ जी, मैं अर्ज करना चाहना आइए, आइए सुनिए ध्यान नाल। नेकी दे कम्मा च एक दूजे की इमदाद करनी जायज है। कुरान कहिंदा एक दूजे की इमदाद करिया करो। असल गल की है, जिहड़ी इमदाद वस विच होए ओ तुसी मैं तुहाडी कर सकदे। क्यों बई? करदे भी हां, ते जिहड़ी वसों बाहर होए ओ किन्ने करनी? मुंडे कौन दिंदा है? अब बोलो गज के, एक होर भी देने जोगा है जे? और गैबी मदद कौन करता है? ओ एदा मन इयाका नाबुदु व इयाका नस्ताईन, तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। जिते इमदाद आपस विच एक दूजे दी कर सकते हो, ओ कुरान कहिंदा वा तवानु अलल बिर व तकवा। ओ बोलो चंदा दे सकते हो के नहीं? अल्लाह की कसम चंदा मंगनी है, बोलते पवो। तुम बोलते नहीं, उके उके मौलवी की तकरीर बड़ी सुनते हो गए, जे बिच चंदे की गल हो जाए बड़ी फिक पाई सो यार है। क्यों भी मैं चंदा मंगन आया? हाँ जी नहीं, अल्लाह की कसम खा के नहीं मंगन। वह बोलो तो चंदा दे सकते, वह बाहों तो चुको दे सकते। हाँ जी, मेरे तो बाद लेना है दिल्ली आजे। हाँ जी, मैं तो गल साफ कहती भी मैं नहीं मंगना। हाँ जी, मैं अर्ज करना चाहना आइए, चंदा देना बस बिच है। ये चंदा के नाम है, अब मेरे पास में उसमें है।
मशहूरी कर रहे आंदे ने कि नाज़िमे तहसील ने। हाँ जी माशाल्लाह अल्लाह पाक सलामत रखे। ये नाज़िमे जिला ने नाज़िमे तहसील ने। हाँ जी मैनू बंदे बड़े कमाल मिले थे माशाल्लाह। अल्लाह पाक दा कुरान की कह रहा है फरमाया वकाला रब्बकुम उदूनी अस्ताजिब लकुम। अल्लाह पाक दी गल गलत हो सकती? तुसी सोचोगे या अल्लाह कई दुआ मैं मंगिया ने मेरिया नहीं पूरिया हुई या अल्लाह फलानी मंगी फलानी मंगी। क्यों भाई गल दिन ची आउंदी ना वहम। मैं अर्ज करना चाहना आका ने फरमाया नबी पाक ने फरमाया तुहाडी कबूल जरूर हुंदी है रब दा जो वादा है अस्ताजिब लकुम मैं कबूल करना वा। नबी पाक ने फरमाया कबूलियत अंदाज होर वखो वख ने कदी ते अल्लाह पाक कबूल इस अंदाज च करदे ने आउण वाली मुसीबत टाल देंदे ने कदी अल्लाह पाक कियामत वाले दिन वास्ते जखीरे कर देंदे ने ते कदी अल्लाह पाक हूबू जड़ी मंगदे ओ पूरी कर देंदे ने। तेरी मंगी जाया जांदी वकाला रब्बकुम उदूनी। अल्लाह तेरा कुरान चुम चुम के पढ़ी है ते तेरी तुहीद दिल दी रीजा नाल प्यार करी है। है जी फरमाया वकाला रब्बकुम उदूनी आस्ता जब लकुम मैं तुहाड़िया कबूल करना वा ते जिन्ना नु आवाज़ा मेरे तो बगैर मार दे जे। फरमाया वा मन अजल्लो मिम्मयदू निल्लाई मल्ला यस्तजी बोलाऊ इला यऊ मिलक यामा वाहो मन दुआई मगाफेलू। तू पंजाबी बोलना है वो अरबी बोलता है बोलो डाकखाना मिलना। साढ़े बुजुर्ग गए ना जी सब अपना बगदाद गए शहीद मिलत हजरत अलामा एहसान ले जहीर शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल्ला साहब हजरत मौलाना हबीबुर रहमान यजदानी मेरे वालद बुजुर्गवार ये सारे गए बगदाद गए ते बगदाद बाबा जी हजरत पीर अब्दुल कादर जिलानी दी कबर ते बाबा दुआ पे मंगे फैसला बादो आंदा वेख लै पीरा हुण मैं बड़ी दूरों आया मैनू मोड़ी ना। मेरा बुजुर्ग कोल जाके आंदा बाबा जी गुस्सा ना करिया जे सौ रब दी पीर नू पंजाबी नहीं आउंदी क्यों डाकखाना मिलता। उन्हें क्या पुत्रा ये की जानते ने उन्हें क्या अरबी जानते आंदा वो मैं नहीं जानता वो मैं आना उन्हें वादा मार वो जरा सारिया बोलियां जानता है और मैं रब दे गर्जे बह के कह रही हूं और रबे काबा की कसमे और मेरे रब न अंग्रेजी भी आउंदी है फ्रांसीसी भी आउंदी है मेरे रब न जनाबी अली इंडोनेशी भी आउंदी है मेरे रब न उर्दू भी आउंदी है हिंदी भी आउंदी है पंजाबी भी आउंदी है सिंधी भी आउंदी है। अल्लाह पाक नु कोशियां दी बोली भी आउंदी कहो भाई रब न सारिया बोलियां आउंदी तुसी कहो दलील की है आ सुनावा फिर मैं इजाजत चाहवा अर्रहमान। हाय हाय जिडा बड़ा लफज बोल छड़े ओडी वड्डी सुभान अल्लाह नहीं आई उची अजे नहीं फिर बाहर आले अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमल बयान फरमाया रहमान कौन है। हाय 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 अर रहमान फरमाया रहमान कौन है अल्लाह मल कुरान
जिन्हें कुरान सिखाया है, फरमाया खाला कल इंसान, जिन्हें इंसान नु पैदा कीता है। अगली गल सुन ले, और मैं अर्ज करना चाहना फरुखाबाद आने वाले हो ते जनाब अली उस कोट सुंदियों आने वाले हो ते जनाब खानगा तो आने वाले हो। आइए सुनिए ध्यान नाल अल्लाह पाक दा कुरान की आंदा है। फरमाया अल्लामा उल बयान, अल्लाह पाक ने फरमाया मैनू बोली भी सिखाई है। बोलो की सिखाई है, बोलो की सिखाई है। जे रब नू नहीं आउंदी तो सिखा किवें लई उन्हें। और दस दस मैनू इस वास्ते, और मैं कहना और जेड़े दाते नू मैं वादा मारना ओनू सारियां बोलियां आउंदियां। अगली गल सुन, तेनू बोली कौनी आउंदी, तू गूंगा है। ओ आंदा वल्लाहु अलीमुं बिज़ाते सुदूर, अल्लाह पाक ने फरमाया मैं सीने दे राज भी जानना। हदीसे कुदसी ये गल रह ना जाए, मैनू चस्का बड़ा आंदा सुना दिया, मैं सुनाना चाहना। आका फरमांदे ने और लोको सही बुखारी, आना इंदा जन्ने अबदी भी जो मेरा बंदा मेरे बारे गुमान करदा मैं उंजी कर देना। कई दफा अल्लाह की कसम सोची जाए, दिल च गल इंजो जी आ चाहे दिल ना गल की, किसी ना की भी नहीं, अल्लाह पाक की कुदरत उंजी हो जाता है। क्यों भी इंजी होंगे, रब कहिंदा मैं अपने बंदे दे गुमान। ओ आंदा वा नानू अकरब ही लई है मिन हबल वरीद, मैं तेरी शारग तो ही नेड़े, तू मेरे बारे गुमान करना ख्याल करना मैं अता करना। हजरात हुण इस तो गां गल को रह गई, फिर मैं आखांगा, फिर मैं पढ़ांगा, वह सूरह अहकाफ पढ़ांगा, पंजवी याद पढ़ांगा। वह मन अजल्लो मिम्मई यदू, वह मन अजल्लो मिम्मई यदू मिन दू निल्लाई मल्ला यस्तजी बोलऊ इला यौ मिल कियामा वहुम अंतुआईम गाफिलू। अल्लाह के दुआ है अल्लाह पाक, हाँ जी इंशाल्लाह 16 अक्टूबर बरोज इतवार बाद नमाज़े इशा, बरोज सोमवार, हाँ बरोज सोमवार बाद नमाज़े इशा, आज भी सोमवार है, सोमवार पसंद है, हाँ जी सोमवार नूं इंशाल्लाह जलसा होएगा अड्डे ते, इंशाल्लाह सदाना 35वीं सदाना कर किनवी रिगल चौक आई किनवी, हाँ जी इतने जो लिखे जे वेख लो पढ़ ले जे। शाह साहब ने, बिनिया मीन साहब ने, कारी मोहम्मद सैन मदनी साहब, कारी समीउल्लाह साजद साहब, उमर फरूक साहब, मैं अब्दुल बासित शेखपुरी साहब, ठीक है भाई बकलम खुदा मंगा इंसान। ते 12 रबीउल अव्वल नूं जानदे हो मेन बाजार शेखपुरे हर साल, तुहानूं नहीं पता, ओए रबानी साहब नूं नहीं पता, तुहानूं तां पता है जी। और 12 नूं इंशाला मेन बाजार शेखपुरे इंशाला उर रहमान हसबे साबक 40 साल लंघ चले ने, हाँ जी याद रखिया जी इंशाला हर साल 12 नूं हुंदी है, है जी। ते बाद नमाज़े इशा फौरी शुरू हुंदी है, ऐ नमाज इशा दी पढ़ के पहला खिताब कारी अकबर असद, वेख्या जे काम पहलों तीर शुरू हो रहा है। अच्छा इस तो बाद फिर इंशाला जनाब अली राणा मोहम्मद शफीक खान पसरूरी, फिर जनाब खतीबे पाकिस्तान शेरे पाकिस्तान हाफिज मोहम्मद यूसुफ पसरूरी, हाँ जी फिर चल सो चल किते कारी बिनियामीन साहब, किते जनाब अली हाजी
मौलाना कारी इस्माइल अतीक साहब किते जनाब अली अलामा हाफिज उमर सदीक साहब और किते जनाब मौलाना मोहम्मद नासर मदनी है भाई यहां जे इंशाल्लाह बयान होंगे रात गए होंगे सारिया है हां लो लो बारो बोले हां जी माशाल्लाह कायदे आले हदीस हजरत अलामा प्रोफेसर साजिद मीर साहब सेनेटर अमीर मरकजी जमीयत अहदीस पाकिस्तान दामत बरकात मुलादिया भी तशरीफ ले आएंगे और इंशाल्लाह कारी उल कुरान खतीब पाकिस्तान हजरत मौलाना कारी सुहैब साहब हाफिज़ाहुल्लाह अमीर ममदी वो भी तशरीफ ले आएंगे इंशाल्लाह अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फरमाए आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।